Guys, there is a Lahori guy. And you know, for me, it's a very big challenge that. So, assalamu alaikum. We are at the spot now. You can see in my surrounding, there are so many Pakistani families are here and they are flying the kites. And there are not only bachelors are here, there are families as well. So there is a lady who is flying the kite. You can see here, you know, thread. And yeah, this is the one which is actually fallen. And it's not useful right now. But anyway, overall, Zara hath kat jayega. Overall, it's a good experience. And let's see, let's explore. It is very difficult with the kids because, you know, it's all over the floor and it is stuck on their foot. So better to keep them. See. Should be very careful while having this event because there is a guy who I see his like there is an injury on his foot. I think this you know, this thread, it's called manja. It's in his leg and it's cut his leg. It's a dash, but I don't know. I'm not sure, but the people are just rescue him. May Allah bless. You know, the first thing for any event or for anything, you have to be safe. Safety comes first. Otherwise, you know, the things are difficult. There's a man, you can see that he is wearing this, you know, this shocking pink thing. In this way, he can be safe completely. Otherwise, you know, sometime it cuts you from here or here. Or your legs will be cut, so safety comes first, I think. Guys, there is a truck who is providing us the material which is related to Basant. So, which contains kites, threads, which called manja. And also they have gloves and everything. So, let's go. We will check it and ask him the prices as well. So, let's... So, assalamu alaikum. Now, what is the price of this one? ये 20 रियाल का है। इसका क्या साइज है? डायमेंशंस क्या है? लुक एट द साइज ऑफ दिस वन। दिस इज इन 20 रियाल। सो देयर इज नो डिस्काउंट नहीं है इसका। अच्छा भाई, इनिशियली इट वाज 25, नाउ इट इज इन 20। सो ये सारे 20 रियाल के हैं। जी। और ये जो नीचे रख, जरा पकड़ेगा सर, ये जो नीचे रखा है दिस, ये 270 की है, ये पूरी रील। जी जी। सो देखिए, दिस इज अ मांजा, वी आई टोल्ड यू दिस इज अ थ्रेड व्हिच इज नोन एज मांजा एंड द प्राइस ऑफ दिस होल रिम इज 270 रियाल। एंड सर, व्हाट इज योर नेम? मोहम्मद अबू बकर। सो देयर इज अ गाय हुज नेम इज मोहम्मद अबू बकर, ही इज प्रोवाइडिंग द थिंग्स। यू कैन कम एंड कलेक्ट द स्टफ फॉर द काइट स्टफ। तो सर, ये कब तक है ये आपका इवेंट? आज का ही है बस? आज का ये और नेक्स्ट फ्राइडे भी है। ओके, नेक्स्ट फ्राइडे भी है। सो गाइस, यू आर हियर नेक्स्ट फ्राइडे एज़ वेल? एज़ वेल, यस। सो गाइस, दिस ट्रक मोहम्मद अबू बकर कंटेन ऑल द थिंग्स व्हिच इज रिलेटेड टू काइट। सो यू कैन कम हियर एंड यू कैन बाय द थिंग्स फ्रॉम हियर। एंड दिस इवेंट नॉट ओनली टुडे, इट विल बी ऑन नेक्स्ट फ्राइडे एज़ वेल। सो प्लीज प्लीज प्लीज, इफ यू वांट टू बाय समथिंग, यू कैन बाय फ्रॉम हिम। एंड फॉर माय पॉइंट again, safety come first because I saw a guy over there who's who has an injury, so better to be safe. Let's go guys. There is a Lahori guy and I, being a Karachi guy, I don't know about too much for the Basant festival, so there is a guy who can tell us about the Basant festival itself. So let's talk to him and we'll explore more. Assalamu alaikum bhai. Walaikum assalam. Kya hal hai? Alhamdulillah. So bhai, ye वैसे तो बसंत सबको पता है, बसंत है, काइट उड़ाते हैं, लेकिन इसकी क्या क्या बैकग्राउंड है, क्या है ये तफरी है? बैकग्राउंड का सर इसका यही है कि बेसिकली लाहौर का जो एक के बुजुर्गों के दौर से बसंत चलती आ रही है, पतंग बढ़ रही है, लेकिन अभी पाकिस्तान में आपको पता ही, अभी आपको थ्रेड दिखाया आपने, ये थ्रेड दिखाया, इस वजह से ये अभी इधर तो सेफ है, ग्राउंड देखेंगे बहुत काफी बड़ा ग्राउंड है, इधर कोई इतना मसला नहीं, लेकिन लाहौर में मोटरसाइकिल, पाकिस्तान में बाइक वगैरह तो साइकिल पे बच्चे होते छत पे, बच्चे होते हैं छत पे, तो पता नहीं चलता, इस वजह से इधर सेफली है और कोई मतलब कि पुलिस का कोई ऐसा ममनू नहीं है और
यहाँ पे रह के ऐसे महसूस हो रहा है हम पाकिस्तान में पसंद बना क्योंकि ओपन स्पेस है काफी अच्छा लग... नहीं यहाँ पे यार एक बंदा है ट्रक के पीछे ना उसकी टांग पे लगा है शायद मेरे ख्याल से मांझे ही लगा है वो कट गया है सेफ्टी तो अपने हाथ में नजर आ रही है हमें नजर आ रहा है कि दौड़ आ रही है लेकिन इतनी तो सेफ्टी हमें खुद सेफ्टी करनी पड़ेगी बाकी जो है ऐसे ही तो ये सारा सामान तुमने कहाँ से लिया दमाम से इधर से ये कितने का है ये साढ़े तीन सौ एलटी हो तुम्हारे पास काइट्स नहीं है खत्म हो गई ये क्यों पहना है ये हाथ काटो तुम्हारा ओबे भाई वेरी डेंजर गाइस यू कैन सी दिस इज अ थ्रेट एंड द गाय द जेंटलमैन ओवर देयर ही इज वेयरिंग अ ग्लव्स सो इट विल बी सेफ अदरवाइज यू नो इवन हिज ऑन हिज ग्लव देयर इज अ सी ये ग्लव्स पहनने के बाद वहाँ पेच लड़ गए बेसिकली पेच लड़ना ही होता है दे स्टार्ट फाइटिंग विद द टू काइट्स एंड दे ट्राई टू कट द थ्रेड ऑफ द अनदर वन सो इन दैट वे वन कैन लूज एंड द अदर वन कैन विन सो पाकिस्तानी और खाना पीना ना हो ऐसा मुमकिन नहीं है देयर इज अ आइसक्रीम शॉप एज वेल ओवर देयर तो आप यहाँ पे आएँ आइसक्रीम खरीदें और इन्जॉय करें सो यू कैन सी हियर दिस इज द सेंटर ऑफ द वेन्यू एंड हियर वी हैव द फैमिलीज वी हैव द बैचलर्स वी हैव आंटीज दे आर फ्लाइंग द काइट्स एज वेल और काफ़ी अच्छा माहौल हुआ हुआ है यहाँ पे और कुछ पंचल हैं यहाँ पे दे आर जस्ट ट्राइंग टू कैच द फ्लाइट लाल वाली देखो देखो तो भाई ही जस्ट स्टार्टिंग टू फ्लाई तो भाई देयर इज अ वेरी बिग काइट आई डोंट नो अबाउट द डिस्क्रिप्शन एंड हिस्ट्री ऑफ दिस काइट देयर इज अ मैन लेट मी आस्क हिम अस्सलाम वालेकुम सर वालेकुम अस्सलाम सर यार मुझे बताएंगे ये डीकेसी के दो तोहफे हैं और ये 16 तावे गुड्डे हैं दो सही ठीक है हम ये चेक कर सकते हैं यू कैन चेक द हाइट चार हो गए दिस इज 8 फुट और मोर देन 8 फुट मैं 10 फुट आई थिंक इट इज वेरी ह्यूज ह्यूज तो ये इसको आपने कोई पर्टिकुलर धागे से बांधा है इवन ये भी इट इज लाइट सही तो ये उड़ेगा उड़ेगा अभी उड़ाया था ना अभी फिर अभी उड़ाएंगे दोबारा तो गाइज दे विल मेक इट फ्लाइट अगेन एंड वी विल सी और ये कितने ऊपर तक जाता है ये कोई स्पेसिफिक वो है कोई काइट है किस टाइप है कोई ये क्या इसका क्या नाम होता है इसका गुड्डा है इसको गुड्डा बोलते हैं ये कोई ट्रेडिशनल वो है कोई मतलब ये क्या है ये बस बस बड़ा है बड़ा है बस और कुछ नहीं ये सऊदी अरब में पहली बार आई है अच्छा पहली दफा है और ये डीकेसी हमारे कप्तान ने सही तो आप ऑर्गेनाइज किसने किया ये इवेंट ये हमारे कप्तान है और एक दूसरे वो उधर खड़े हैं कैप्टन क्या हो आप कैप्टन है कैप्टन भाई अस्सलाम वालेकुम खतरनाक है मैं ये चाह रहा हूँ कि इसको ये उड़ाता हुआ अभी उड़ाया था बस अच्छा ये इसमें इतना मोटा जो आपने डंडा बांधा हुआ है इसकी वजन से उड़ जाता है मोहम्मद वकास तो ये बेसिकली जो व्हाट्सएप पे मैसेज सर्कुलेट हो रहा है वो आप लोगों की ऑर्गेनाइजेशन का है ये हम लोग यहाँ पे 1976 से सऊदी अरब में पतंग बाजी कर रहे हैं मेरे वालिद साहब और माशाल्लाह तब से पतंग बाजी चल रही है सऊदी अरब में और हम लोग मेरी ये फर्स्ट जनरेशन और सेकंड जनरेशन स्टार्ट हो गई है मेरे बच्चे भी माशाल्लाह वो ग्राउंड में ही होते हैं मेरे साथ आप पाकिस्तान लाहौर से लाहौर सर ये इंडो पाकिस्तान से पहले की ट्रेडिशन है पसंद जो है इसको जो है ना जब जश्न बहारा जो था ये तब से चलता आ रहा है ये लाहौर का एक कल्चर था और आपको पता है जो आपका इतना ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट होता था पाकिस्तान में बिकॉज ऑफ ओनली दिस इवेंट बिलियंस ऑफ डॉलर जो है ना उसकी लोग क्योंकि फॉरेन से आते थे इन्वेस्ट करते थे आगे शौक करते थे लेकिन अब वो जब पाकिस्तान में बैन हुआ है अब आप देखेंगे ऑल ओवर द वर्ल्ड मेरे कुछ दोस्त हैं जो यूके में यूएसए में मैनचेस्टर
में, स्वीडन में, हर जगह पर शौक हो रहा है। मेरी तो पाकिस्तानी गवर्नमेंट से अपील है कि आप पाकिस्तान में भी एक शौक शुरू करवाएं, एक बहुत अच्छा कल्चर है। पाबंदी लगा दी है, अब पाबंदी लगी हुई है, तो कल्चर है, ये कल्चर है हमारा, बहुत रिच कल्चर है, काफी वाइब्रेंट है। सर पंजाब का तो कलरफुल है, बहुत कलरफुल है। मैं आपको बताऊं, जब हम बच्चे थे तो एक फरिया परवेज का गाना आता था, वो हमने बचपन में सुना हुआ था, दिल हुआ बो काटा, दिल हुआ बो काटा, हमारा कौन से वहाँ से बो काटा हो रहा है। ये हमारे पाकिस्तान से आए हैं यहाँ पे, हमने आपने इम्पोर्ट कैसे बाई शिप और बाई हमारे कंटेनर वगैरह से आते हैं हम लोगों के, है ना, तो उसके थ्रू आया सारा। और ये हम लोगों ने स्पेशल बड़े वाले बाई एयर मंगवाया कि सऊदी अरब में हमने करते हुए बड़े से बड़ा गुड्डा जो है ना हमने करवाया इंट्रोड्यूस, ये होना चाहिए यहाँ पर। इसीलिए लगा रहे हैं ताकि फटे ना, क्योंकि ये बड़ा है, जब इसके एयर प्रेशर पड़ता ना तो वो कागज फट जाता है, उसको जोड़ा जाता है ताकि ये फटे नहीं। सही सही सही, चलें देखते हैं, अभी आप उड़ाएं, हम इसको रिकॉर्ड करेंगे इंशाल्लाह। ग्रुप ले लें, मैं भी आपके ग्रुप में आ गया। Guys, they are preparing to for the flying of this kite, a big kite. ये बस उड़ने वाली है और ये अंकल हैं, ये कैप्टन है, ये उड़ा रहे हैं। You know, for me it's a very big challenge that how it will be in the air. बट ये कह रहे हैं ये उड़ेगा, तो लेट्स सी। बेसिकली ये दूर इसलिए जा रहे हैं कि जितनी दूर से इसको ये थ्रो करेंगे ना तो ये उतना अच्छा उड़ेगा। तो लेट्स गो, 1 2 3 अभी उड़ रहा है, उड़ रहा भाई, डोर टूट गई गुड्डे की, इतना ज्यादा वजन है वो। राइट नाउ आई केम टू नो दैट दिस ट्रेडिशन ऑफ फ्लाइंग काइट इट्स बैन इन लाहौर। वो शाहिद भाई ने मुझे रीज़न बताया था, रीज़न इज़ के ये बहुत कन्फाइंड प्लेस में उड़ाते हैं तो लोगों को इंजरीज होती हैं। अब यहाँ पे इन्होंने एक अच्छी, एक बड़ी स्पेस है जो एक वेकेंट लैंड है जहाँ पे ये उड़ा रहे हैं, जिसकी वजह से आपको इंजरीज के जो ये कहने के चांसेस है वो कम है, बट देर इज़ अ चांस ऑफ इंजरी एज वेल। तो अभी जब इनको ये अपना गुड्डा उड़ाना है ना, तो इनको एक वाइड प्रोस्पेक्टस चाहिए उड़ाने के लिए ना, ताकि वो दे कैन फ्लाई इट ईज़ली, अदरवाइज इट विल बी वेरी डिफ़िकल्ट। तो लेट्स सी, देखें ये देखें, ये भी अच्छा खासा बड़ा गुड्डा है, डी के सी, वो बेसिकली ये डी के सी इनकी ऑर्गेनाइजेशन का नाम है, और ये उड़ा रहे हैं डी के सी। ये क्या डी के सी का मतलब क्या है? दमाम काइट क्लब। दमाम काइट, और ये सब पाकिस्तानी है? जी जी, ऑल पाकिस्तानी है। अरे मुझे एक बात और कंसर्न है, लाइक फॉर एनीथिंग सेफ्टी कम फर्स्ट इन, लाइक हम पढ़ते हैं हम सेफ्टी के, वो नहीं देख रहा, एक सिर्फ ग्लव्स है यही, बस यही सेफ्टी है, यही से बस काफी है, यही इनफ है, बाकी बंदे का हाथ का ही होता है, हाथ का ही होता है मेन, जो है हाथ आपके सेफ में। तो इसमें हाथ क्या बिल्कुल उंगली गहरी कट जाती है? नहीं नहीं, गहरी नहीं कटती, अगर आप ग्लव्स वगैरह यूज करें, अगर बगैर ग्लव्स के पहनेंगे तो फिर तरह कटती है, ज्यादा गहरी कट, थोड़ी ऐसी कटती है। आप यानी के गम से गुजर चुके हैं। अरे भाई उड़ गया भाई वो, भाई बड़ा बड़ा गुड्डा इट्स इन द एयर, कैप्टन साहब उड़ा रहे हैं, और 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 कैसे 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 मैं तो ऐसे इनको मशवरे दे रहा हूं जैसे मैं बड़ा एक्सपर्ट हूं, लाइक इन एनीवे इट इज इन द एयर नाउ, यू कैन सी, ओ ओ वाओ, ये कैप्टन साहब हैं हमारे, ये उड़ा रहे हैं। यू कैन सी दैट इट इज इन द एयर नाउ, I think there is a two group. That group is just making a fun. कि वो हंस रहे और बैरल। इंशाल्लाह आप आएं, इंशाल्लाह हम लोग हर फ्राइडे भी हम फ्राइडे गेम करते हैं। अच्छा, और ये जो क्लब है करते हैं जी, जो दमाम काइट क्लब जो है ये 1976 है, भाई ने बताया 1976 है, और ये कैप्टन है विकी,
और बचपन से ये माशाल्लाह शो कर रहे हैं माशाल्लाह यहाँ पे माशाल्लाह। और हम लोग भी साथ साथ अल्हम्दुलिल्लाह शो होता है फ्राइडे में। अच्छी बात है ना, लाइक पाकिस्तानी एक अच्छी एक्टिविटी है, हमारी कम्युनिटी है। जी जी जरूर, इसको प्रमोट करना चाहिए। मैं तो सारे यूट्यूबर हर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर ये कहता हूँ कि इसको प्रमोट करें और अपनी गवर्नमेंट से कहें कि यार इसको पाकिस्तान में भी करें। धागा मोटा ब्रीक, इसको कोई इशू नहीं है, हम लोग कर सकते हैं, हम कंट्रोल कर सकते हैं, हम उड़ाने वाले कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन अगर गवर्नमेंट साथ दे तो। ये पाकिस्तान में जब से ये बैन हुआ ना, ये ड्रग्स के मुताबिक इन लोगों ने इसको कर दिया, यानी कि कॉस्ट से बाहर निकल गया। मल्टी मिलियनर्स जो लोग हैं सिर्फ वही शौक कर रहे हैं, गरीब आदमी का ये शौक था कि बच्चे घर में रहते थे, माँ बाप को पता था बच्चा किधर है, पुत्र कितने का उतरेगा, पुत्र कितने का छतेगा, यानी कि बच्चों। अब जो बच्चों में जो एग्रेशन और जो गलत चीज़ें एनर्जी डिसिपेट नहीं होती ना बेसिकली, वो यही चीज़ है। क्योंकि आप बच्चों को क्या कहते हैं, मोबाइल मोबाइल देते हैं, और मोबाइल में तो वो दौर खत्म हो गया कि आपके कोई चीज़ हिडन है, कुछ भी नहीं। गेम इवन गेम ऐसी आ रही है कि आप कहते हैं यार शेर आ गई क्या। तो ये है कि ये अच्छी एक्टिविटी है बच्चों के लिए भी है, बच्चों के लिए भी, खासकर लड़कों के लिए। हमारे क्या नाम है भाई, जूनियर विक्की, जूनियर विक्की, क्या नाम है बेटा, अब्दुल्ला भाई, आपको अपने अब्बा के नक्शे कदम पे चलना है इंशाल्लाह। हां अपने रेडी सर्कल लेके चलना है। चलो सर, बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़। अरे भाई गिर ना जाए, वो अपनी तो पैगी, अपनी ले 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 कुछ नहीं होता, लेम छाड़ के कह रहा गिर जाएगी, लिम दे दे, नहीं नहीं पकड़ ले पकड़ ले, सिर्फ आप इधर वीडियो बनानी है, बनाए बनाए वीडियो कोई बात। हाँ भाई कोई बात नहीं, दौर छोड़े दौर छोड़े, बस कोई बात नहीं। क्या उन्हें हाय साता गुदा मार दिया, पतंग उड़ाना भी ना एक अदब का फन है। और मैंने यहाँ पे एक पाकिस्तानी फैमिली थी हमारी, अपने दोस्त से उनसे रिक्वेस्ट करी कि हमें दे दे ज़रा, तो उन्होंने दी है। अब ये पिंक वाली हमारी, ये जो ब्लू और पिंक है ना, ये बेसिकली हमारी है पतंग। अभी में हमने ट्राई करने में इनकी दो पतंगे ज़ाया कर दी। तो देर इज अ गाय, आई टॉक टू हिम रिगार्डिंग दिस थिंग, सो कम। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या नाम है आपका? मेरा नाम ज़ुहैब अरशद है। ज़ुहैब भाई, ज़ुहैब भाई की दो पतंगे ज़ाया कर दी मैंने, क्योंकि मुझे नहीं चलाना उड़ाना आती, और मैंने जब ट्राई किया तो वो मुझसे ढील देने, उन्होंने कहा ढील दे, मैंने धागा ही छोड़ दिया। एनीवे तो ज़ुहैब भाई, क्या आप कहाँ से, पहले तो ये बताएं, पाकिस्तान से? कहाँ से? मैं सियालकोट से। तो बेसिकली ये ट्रेडिशन पूरे पंजाब का है या सिर्फ लाहौर का स्पेसिफिकली? ये पूरे पंजाब का है, सही के आपके जो इंडिया का पंजाब है उसका भी है। तो यहाँ पे सब लोग ये इवेंट हमें मिलता है बस साल में एक दफा, ये सऊदी अरब में। अच्छा, उसके वहाँ पे अभी मुझे एक दमाम काइट क्लब के नाम से एक ऑर्गेनाइजेशन मिली है, उन्होंने बताया कि हर फ्राइडे इवेंट वो करते हैं, हर फ्राइडे वो करते हैं खुद की गेम, लेकिन बात ये है कि हाँ हमें इतना टाइम नहीं मिलता। जी जी जी। लेकिन ये अपने लिए भी टाइम निकालें आप, माशाल्लाह बहुत अच्छा इवेंट है, मुझे मैं फर्स्ट टाइम यहाँ आया हूँ एंड ओवर इट्स अ वेरी गुड एक्सपीरियंस। और तो अभी तक कितनी फ्लाइट कितनी काइट्स हैं आपके पास टोटल? अभी तो माशाल्लाह आए दिखाते हैं, दिखाएं जरा दिखाएं पूरे भाई, माशाल्लाह। ये तो ये अभी सनसेट हो जाएगा तो कैसे उड़ाएंगे? ये सनसेट हो जाएगा तो फिर देखें, रात को अगर थोड़ी रोशनी रहे तो फिर चढ़ा। मेरे ख्याल से आप अपनी गाड़ियों की लाइट जला दें तो इससे भी काफी रोशनी हो जाएगी। नहीं, वो ये उससे भी फर्क पड़ता है, लेकिन जरूरत नहीं पड़ती, वैसे अगर नजर आए तो ठीक है, नहीं तो अदरवाइज फिर क्लोज करके तो फिर ये फिर क्या ये सब जाया? नहीं, फिर ये नेक्स्ट इवेंट के लिए। नेक्स्ट इवेंट के लिए ये कितने की एक फ्लाइट सॉरी काइट आपने खरीदी? इसकी डिफरेंट प्राइसेस है, ये हमें मिली है 10,000 की, सही है जो हमें मिली है, ये 18,000 की है, बाकी सब पाकिस्तान की है। जी जी पाकिस्तान, मतलब ये वहाँ से बन के आई है? जी जी वहाँ से बन के। वेरी गुड यार, चले ये तो बड़ा अच्छा। यहाँ पे एक साहब है वहाँ ट्रक पे, मैंने उनसे बात की थी अभी, उन्होंने देखा तो वो भी बेच रहे हैं, उन्होंने थोड़ी सी उनकी थोड़ी सी महंगी है लेकिन खैर एनी वे। तो चले, बहुत अच्छा लगा। उड़ाना चाहते तो कोई मसला नहीं है, मेरा शौक पूरा हो गया। सेफ्टी, अगर आपको फ्लाइट करनी है काइट तो आपको अपनी उंगली पे लपेटना पड़ेगा, अदरवाइज ये आपके उंगली काट देगी। तो एक्सपर्ट हो गए आपके लिए। जी तो भैया तलावा बांध रहे हैं बेसिकली, एंड ही इज प्रिपेयरिंग दिस काइट फॉर अस, so we can try and we can experience the flying kite. Otherwise, I never fly the kite in my life. Once I remember, मैं एक हिस्सा शेयर करता हूँ। मेरे फादर से मैंने कहा कि लेट्स गो टू द रूफ और उड़ाते हैं ना, तो अब्बा ने कहा कि तुम ढील दो और मैं उड़ाता हूँ। तो मैंने ढील दे दी और वो चरखी पूरी चली गई और अब्बा के हाथ से धागा निकल गया। कहने लगे तुमने बांधा नहीं आखिर में, मैंने कहा वो बांधा भी था। तो ये मैं कभी भी नहीं भूलता, लेकिन खैर एनीवे
लेट्स सी कि हम उड़ा पाते कि नहीं उड़ा पाते मगरिब। यार नेक्स्ट टाइम अपने गुड्डे रेडी रखेंगे। नहीं उतो तलावा भाग ले। लेकिन अगर तलावा अभी से बांध देंगे पहले से ये अगले साल तक तो खराब हो जाएगा क्योंकि ये नहीं नहीं ये जो इनमें कई हैं ऐसे जो पाँच साल पुराने हैं इनमें। हाँ बहुत ज्यादा ऐसे है। अच्छा पतंग लूटने का भी देखो अपना मजा है। यहाँ पे लड़के देखो अभी ये पतंग लूटी है। ये पतंग लूटने का भी अपना एक मजा है। बहुत मजा है। मतलब मोस्ट की पतंग में जो मजा है ना वो खरीदे हुए में मजा नहीं है। ये हमारा भाई क्या कर रहा था पता है? छोटा गुड्डा लेके आगे गया हुआ था। आगे से इसने तकरीबन 10 गुड्डे चमोड़ के हमें ला के दिए। इसने उसके लिए बड़ी एक्सपर्टीज चाहिए। इसको है मतलब ये है इसे बचपन से शौक है। इन्होंने बांध दिया है मैं भूल के नाम तलावा बांध दिया। अरे भाई वो देखो एक और चलती चले कोशिश करते हैं वीडियो के लिए करते हैं। अगर माइंड ना करे तो वीडियो बना सकते हैं हम भी। अब वीडियो बनाना से करनी पड़ेगी ना सब। अरे भाई ऑल सेट ऑल रेडी। हम डोरी तो निकाले ट्राई कर रहे हैं। कहां यहां इस तरफ इस हाथ पे खींचे। चले भाई हवा बहुत दिया प्रोफेशनल हो गया हूँ मैं। यार ऐसा नहीं ना थोड़ा खुद नहीं ऐसी होना आप सही आ गया। आप उस्ताद हो गए सर मेरे। हम ये अच्छी बात है। ये इंटरव्यू कर रही है ये तो बड़ी हैरान कन बात है कि यार लोग यहाँ रियाज से आए हैं। इंपोर्टेड बात है यहाँ पे ज्यादा लोग रियाज से आए हुए हैं। आप लोग ये सब बहुत लोग हैं। अच्छा मुझे तो ज्यादा यहाँ पर ज्यादातर रियाज से हैं। आप रियाज से आए सिर्फ इस इवेंट के लिए। सो नाउ द सन इज अबाउट टू सेट। अब ये जारी बात है ये रोशनी का इवेंट है। यहाँ पे इतनी प्रॉपर लाइट तो नहीं होगी कि ये रात में उड़ा सके। तो डेफिनेटली ये अभी बंद कर देंगे। लेकिन जो दमाम काइट क्लब है इन्होंने बताया कि ये बहुत ही तवातुर और बहुत आगे पीछे करते हैं इस तरह के इवेंट्स। तो वी हैव टू कम एंड यहाँ पे बड़े मांझे भाई केयरफुल। तो वी हैव टू कम हेयर फॉर द सेक ऑफ एंटरटेनमेंट। अच्छा एक इवेंट है जैसे उन्होंने बोला कि बच्चे आजकल मोबाइल में हैं एंड वी हैव टू प्रोवाइड सम प्लेटफॉर्म टू देम। तो एनी वे इट ओवरऑल इट वॉज अ गुड एक्सपीरियंस। अब सन सेट हो रहा है और हमें भी घर जाना चाहिए। मिलते हैं आपसे इंशाल्लाह अगले व्लॉग में। टिल देन मासलामा शब्बा खैर।